वो डॉक्टर जो है वो अरेस्ट हुए हैं छिंदवाड़ा में, लेकिन जिस कंपनी जी ने ये ड्रग बनाया, ये कॉफ सिरप बनाया, उन पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई हैं। जी देखिए, पहली बात है कि एक मेरे ही बेटे की नहीं हुई है, यहाँ 14 से 16 बच्चों की मौत हो चुकी है सिर्फ वो सिरप के कारण। तो मैं तो यही चाहूंगी कि कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, उन्हें सजा मिलनी जी। चाहिए। तो सीधे सीधे पॉइजन दिया गया हमारे बच्चे को, जहर दिया गया जो कि हम खुद अपने हाथों से मेरे बच्चे को देते गए इतने दिनों।